मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये कफ़, कोल्ड और बलगम का आज मैं आप लोगों के लिए घरेलू उपचार लेकर आई हूँ। 2 स्पून मोटा नमक ले लें, 7 बादाम लें, 1 गिलास पानी ले लें और 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लें। इन तमाम चीज़ों को आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। अब मैं आप लोगों को स्टेप बताती हूँ। स्टेप 1 में आपको 7 बादाम और 2 स्पून नमक, जो खड़ा नमक होता है, उसको रात में 1 गिलास पानी में भिगाना है। सुबह सिर्फ बादाम को निकाल कर पानी में से उसको भून कर और उसको बारीक चबाकर छिलके के साथ खा लेना है। स्टेप 2, 1 इंच अदरक का टुकड़ा जो है उसको रात को खाने के बाद सोने से पहले चबाकर खा लेना है। बस आपको ये स्टेप तब तक फॉलो करना है जब तक कि आपकी कफ, कोल्ड और बलगम की शिकायत दूर ना हो जाए। इंशाअल्लाह बस इतना करने से ही आपकी कफ, कोल्ड और बलगम की शिकायत जो है वो हमेशा